भारत में ट्रक औसतन 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल पाते हैं। जी हां, ट्रकों की जो औसत रफ्तार है हमारे देश में 20 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि अमेरिका में ट्रकों की औसत रफ्तार 88 किलोमीटर प्रति घंटे तक होती है। अमेरिका में 36,000 किलो तक का वजन ले जा रहे ट्रकों के लिए ज्यादातर राज्यों में निर्धारित गति 104 किलोमीटर प्रति घंटा है, जबकि कुछ राज्यों में अधिकतम गति सीमा 136 किलोमीटर प्रति घंटा निर्धारित है। जबकि हमारे देश भारत में 900 किलोग्राम तक का सामान ढोने वाले एक ट्रक अधिकतम 40 से 50 किलोमीटर की रफ्तार से ही दौड़ पाता है। भारत के सुस्त और पुराने ट्रक एक दिन में सिर्फ 300 से 400 किलोमीटर की दूरी ही तय कर पाते हैं, जबकि अमेरिका में एक ट्रक ड्राइवर बिना थके 700 से 800 किलोमीटर की दूरी प्रतिदिन तय कर लेता है। अमेरिका के 30,50,000 ट्रक ड्राइवर्स में से करीब 1,50,000 ट्रक ड्राइवर्स महिलाएं हैं, जबकि भारत में ट्रक चलाने वाली महिलाओं की संख्या न के बराबर। ट्रक ड्राइवर्स दिन में 14 से 17 घंटे तक ड्राइविंग करते हैं, जबकि अमेरिका में ऐसा करना कानून का उल्लंघन माना जाता है। अमेरिका में ड्राइवर्स के लिए 11 से 12 घंटे ट्रक चलाने के बाद 10 घंटे आराम करना अनिवार्य है। ट्रक चलाने के घंटे और आराम के वक्त के बारे में ट्रक ड्राइवर्स लॉग बुक में अपनी एंट्री करते हैं। ऑस्ट्रेलिया में किसी भी ट्रक ड्राइवर के लिए 5 घंटे की ड्राइविंग के बाद 15 मिनट का ब्रेक लेना अनिवार्य है, जबकि पूरे हफ्ते में एक बार ड्राइवर को पूरे 24 घंटे के लिए अपने ट्रक से दूर रहना होता है और अपनी लॉग बुक में इसकी एंट्री भी करनी होती है। इसी तरह कनाडा में किसी भी ट्रक ड्राइवर को 13 घंटे से ज्यादा ट्रक चलाने की इजाजत नहीं दी जाती। कनाडा में ट्रक ड्राइवर्स के लिए 24 घंटों में से 8 घंटे की नींद लेना कानूनन जरूरी है। यूरोपियन यूनियन के देशों में दिन में सिर्फ 9 घंटे ट्रक चलाने की इजाजत दी जाती है और इसका उल्लंघन ना हो इसके लिए उनकी डिजिटल मॉनिटरिंग भी होती है। अमेरिका में ट्रक ड्राइवर्स के लिए अपना जीवन बीमा करवाना अनिवार्य होता है, जरूरी होता है। सड़क दुर्घटना में मौत होने पर एक ट्रक ड्राइवर के परिवार को करीब 6 करोड़ रुपए का मुआवजा मिलता है, जबकि भारत में ज्यादातर ट्रक ड्राइवर्स अपनी जान जोखिम में डालकर ही सफर पर निकलते हैं और दुर्घटना होने पर पूरी जिम्मेदारी ड्राइवर की ही मानी जाती है। अमेरिका में ट्रक ड्राइविंग के